हैप्पी मॉर्निंग फ्रेंड्स। आज हम बात कर रहे हैं मिनरल्स किंगडम की बहुत ही यूनिक रेमेडी जिसका नेम है कलियम बाइक्रोमियम। इसको काली बाइक्रोम भी कहा जाता है फ्रेंड्स। और इसका जो रासायनिक नेम है वो है बाइक्रोम ऑफ पोटास K2Cr2O7। फ्रेंड्स ये एक ऐसी रेमेडी है जो बहुत अच्छा काम करती है फ्रेंड्स। फैन माइग्रेट क्विकली अल्टरनेट रूमेटिक एंड गैस्ट्रिक। फ्रेंड्स ये रेमेडी बहुत अच्छा काम करती है। जैसा कि अपन ने बताया कि कहीं दर्द हो, कहीं गैस बने, कहीं यहाँ पे दिक्कत है तो कहीं दूसरे अंग में दिक्कत हो गई, वो ठीक हो गया, कहीं दूसरी जगह पे चली गई। मतलब बदल बदल के एक जगह से दूसरी जगह तक किसी भी प्रकार की समस्या हो उसमें बहुत अच्छा काम करती है। ये रेमेडी बहुत अच्छा काम करती है, स्पेशली एडवांटेज ऑफ दिस ड्रग टू द म्यूकस मेम्ब्रेन, स्टमक बाउल एंड एयर पैसेजेस के ऊपर काम करने वाली ये रेमेडी है। फ्रेंड्स डिटेल में हमने वीडियो बनाए हैं, आप उसको जरूर देखिए। ये रेमेडी किसी चमत्कार से कम नहीं।